नमस्कार दोस्तों, गौतम ऑटोमोबाइल में आपका स्वागत है। आज हमारे पास आई है एटलस ऑटो वर्जन 2। तो ये 11,000 किलोमीटर चली हुई है दोस्तों, देख सकते हैं। 11,148 किलोमीटर चला हुआ है भैया, ठीक है। तो इसका हम डिस्पैच चेंज करके दिखाते हैं आपको दोस्तों। डिपेंड है जो यूज़ कर रहा है देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा डिस्क पैड पूरा कट चुका है। तो ये हमारा क्या होगा, डिस्क प्लेट को ख़राब करेगा। तो क्या करेंगे, आसानी से बिना चक्का को रिमूव किए हुए, बिना बाहर किए हुए हम इस डिस्क पैड को आपको चेंज करके दिखाते हैं दोस्तों। तो क्या करेंगे, इसमें थोड़ा WD-40 का यूज़ कर लेंगे। यहाँ 2 एल्की बोल्ट होता है दोस्तों, दोनों को ओपन कर लेंगे। लग जाएगा ना सेक्टर में। 5 नंबर एल्की से दोस्तों, ये देख सकते हैं, ये बोल्ट है। आराम से इसे हमें खोल लेना है। 2 होता है, एक नीचे है, इसे भी देखिए खोल लेते हैं हम। रुको ना, हमारा खुल गया है। तो यहाँ से आसानी से इसे निकाल लेना है हमें। देख सकते हैं दोस्तों, पूरी तरह से ये बेकार हो गया है। पिस्टन को इसे आराम से इसे ऐसे पुश कर लेना है दोस्तों। देख सकते हैं हमारा दोनों डिस्पैच बाहर हो जाएगा दोस्तों। देख सकते हैं किस तरह से ये कट चुका है, आप देख सकते हैं। मैं दूसरे वाला भी आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जाके ये फंस गया है। देख सकते हैं, देखिए दोस्तों क्या कंडीशन हो चुका है। देख सकते हैं ये क्या होगा, ये आपके प्लेट को काट देगा। तो ये आपका काफ़ी महंगा आएगा दोस्तों। ये मात्र आपको, ये देखिए आस्क कंपनी का है, मात्र 185 रुपये का है दोस्तों। अगर ये जेन्युइन आप लगाते हैं यामाहा कंपनी की, तो वो 900 साढ़े 900 रुपये का आएगा दोस्तों। तो ये भी बेस्ट होता है। तो मैं इसे इसमें इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। बिना चक्का को खोले ही आराम से आप इसे इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। आप अपना नंबर टाइप कर दीजिए। यहाँ पे W40 का यूज कर लेंगे दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, इसे लगा के मैं दिखाता हूँ आपको। इस तरह से आपको ले लेना है। इस तरह से आपको लगा लेना है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा फिट हो चुका है ये। और इसे फिर इस तरह से 5 नंबर के एल्की से आपको टाइट कर लेना है।
देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा फुल टाइट हो गया है। मैं ब्रेक को लेकर आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, एकदम बिल्कुल सही हमारा काम कर रहा है। देख सकते हैं दोस्तों। तो इसी तरह से दोस्तों आप अपने घर पे भी फिट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसी तरह का टेक्नीशियन वीडियो देखने के लिए हमारे वीडियो से बने रहिए दोस्तों, और आगे मैं इसी तरह के वीडियो लेके आता रहूँगा। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। धन्यवाद।